तो गाइस आईपीएल ऑक्शन खत्म हो गया और आरसीबी ने फिर से बता दिया है कि वो आज तक एक भी आईपीएल सीजन क्यों नहीं जीते। इनके पास इतना पैसा था, स्टिल वो डीएसपी सिराज के पीछे नहीं गए। वो जाते तो शायद वो सबको अरेस्ट ही कर लेता। #RCB थिंग्स। विल जैक्स को रिटेन नहीं किया, टिम डेविड को ले लिया, एक चलो अच्छी बात। बट अगर वो आरटीएम अल्जारी जोसेफ के ऊपर यूज कर लेते तो फिर क्या होता है? 70 करोड़ थे आपके पास, फिर भी वो केएल के पास नहीं गए। ना केएल के पास गए वो, और ना ही वो चहल के पास गए। भाई चहल हाईएस्ट विकेट टेकर है, स्टिल उसके पास नहीं जा इतना पैसा बचा के वो लोग विजय माल्या का लोन चुकाना चाहते थे क्या? आई थिंक विराट भी इस प्लेइंग 11 से ज्यादा खुश तो नहीं होंगे, बट उनको दिखाना पड़ेगा कि हां मैं कुछ कप्तानी बंद करेगा, जो कप्तानी करेगा भाई झेलेगा। सही बात है। और सारे कैप्टन झेल ही गए आज तक आरसीबी के, मोस्टली विराट कोहली। विराट कोहली। ठीक है, आप लोग बताइए अपने व्यूज आरसीबी के ऑप्शन वाइज। होगा इस साल कप नाम में।